<laughs> तो बीरबल ने कहा कि बच्चों देखो वो वो जो युवक है ना वो जो युवक है उसको कोई पंडित बोले ना तो वो चेड़ता बहुत है अच्छा बच्चों को तो यही चाहिए शरारती होते हैं चॉकलेट खाते खाते उस ब्राह्मण के पास जाकर ओ पंडित जी और बीरबल ने सिखा के रखा था दौड़ा पीछे तुम्हारी भली हो एक ब्राह्मण का लड़का था तो फिर वो बहुत मेहनत करता था लेकिन विद्या उसको चढ़ती नहीं थी घनन विद्या चढ़े नहीं बहुत मेहनत विद्या न चढ़ी पची बोलो क्या होती भ्रौा हो तो, दी। विद्या चढ़ी नहीं तो उम्र हो गई लेकिन उसके मन में यह था कि भले ही मैं सांदीपने में दाखिल तो नहीं हुआ हूँ मार तो इंटरव्यू में पड़ो पंडित तो था वह बता मैंने पंडित के, एन एन बीरबल एन, एन मिलो तो बीरबल से कहा कि मुझे सब पंडित कहे ऐसी मेरी इच्छा है तो बोले पढ़ लो पंडित हो जाओ परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाओ बोले कर लिया विद्या नो चढ़ी पढ़ाई में मन ही नहीं लगा लेकिन सब मुझे पंडित कहे ये मेरी इच्छा है आप मेरा इतना काम नहीं करोगे तो फिर बोले करो उसमें कौन सी बड़ी बात हो जाएगा देखो जो भी तुमको पंडित कहे ना उसको मारने दौड़ना तुम इतना करो अरे नहीं हो तो वही तो मैं चाहता हूं लोग मुझे पंडित कहे तो मैं तो गदगद -गद हो जाऊंगा बोले अभी गदगद -गद नहीं होना है जो भी तुमको पंडित कहे उसको मारने दौड़ना पंडित के रूप में प्रसिद्धि चाहते हो ना केवल एक कहे उससे क्या होगा पूरा गांव तुमको पंडित कहेगा तो तुरंत गदगद गद नहीं हो जाना है ओके जो भी तुमको पंडित बोले मारने दौड़गा ठीक है उसको तैयार कर लिया उस ब्राह्मण युवक को और फिर एक दिन बीरबल ने बच्चों को सबको बोला इधर आओ ये लो टॉफी चॉकलेट खाओ और फिर बीरबल ने धीरे से कहा बच्चों बोले जी अंकल जो आ, आ बद कथाओं में बीरबल बुद्धि वालू काम कर बीरबल बुद्धिम नहीं बुद्धि काम करे बीरबल तो कोई भी कहानी बना लो बीरबल को लेकर अंकल आप बहुत अच्छे हैं तो बीरबल ने कहा कि बच्चों देखो वो वो जो युवक है ना वो जो युवक है उसको कोई पंडित बोले ना तो वो चिड़ता बात है अच्छा बच्चों को तो यही चाहिए शरारती होते हैं चॉकलेट खाते खाते उस ब्राह्मण के पास जाकर ओ पंडित जी और बीरबल ने सिखा के रखा था दौड़ा पीछे तुम्हारी भली हो झोंकराओने भी मजा आएगी पाछ तो अः तो पंडित जी अब धीरे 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 बात फैलने लगी और ये करते करते बोले वो किसकी बात कर बोले वो पंडित और इस तरह से पंडित के रूप में प्रसिद्ध हो गया वो गांव में न पढ़ा न परीक्षा दी એકવાર છગનો કે મારે પદ્મશ્રી થવું તો જૂઠા કાકા કે જગદીશભાઈ બધાને પાત્ર નીકળી જાય જાય તરત બની કાકા મારે પદ્મશ્રી થવું તો જૂઠા કાકા કે પેલી દીકરી થાય એનું નામ પદ્મશ્રી રાખ બધે જ લખાશે છગન બહુ હેલું છે એટલે પદ્મશ્રી છગનલાલ ફલાણા એમ બધે લખાવવા પડે કે હવે મારે આગળ વધવું છે એનાથી આગળની દીકરી જોઈએ તો કે હવે દીકરો થાય નામ પદ્મભૂષણ રાખજે એટલે પદ્મભૂષણ ને વાહેથી પછી બાપાનું નામ તો લખવું જ પડે છગનલાલ પદ્મભૂષણ છગનલાલ એટલે પદ્મભૂષણને ટપાલ આવે તો પદ્મભૂષણ છગનલાલ ને પોગે तू पदम भूषण छगन ला तम शरण i uh...

यमानं सततं पुरे सुरा सुरे योरकाते केदारमीशं शिवमेकमे सर्या विमले विमलेव सन्तं गोदा ीडे सुताम्रपर्णि जलराशियोगे निब्यसेतु Uh...